दोस्त चिड़ई तो बहुत होते हैं, लेकिन चिड़ई में एगो पौड़ुकी चिड़ई होते हैं, उसका नाम है पौड़ुकी। लेकिन वैसे बोलते हैं या वो आवाज में ही भैया बोल के बताते हैं। बताइए जी। ऐसे बोलते हैं पंडू। आज जब अगर दो हो जाएंगे तो इस तरह बोलेंगे। औरत किस तरह बोलती है? अब फिर मर्दाना कैसे बोलेंगे? हाथी कैसे बोल तनी तो सुना दी। छोटा में हाथी बोलेंगे कैसे? जैसे बोलिएगा बोल चंपा बोलता है, इस तरह बोलते हैं छोटा में। आज जब उनसे बड़ा हो जाएंगे, जब कुछ गरजेंगे तो इस तरह बोलते हैं, जब सनकेंगे तो आई दादा इस तरह आवाज है।